हेलो डियर स्टूडेंट, दिस इज लेक्चर नंबर 18। तो इन लेक्चर नंबर 18 वी टू डिस्कस लॉस ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, लॉस ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन। सी हियर, फर्स्ट लेट मी स्टार्ट फ्रॉम दिस पार्ट, लेक्चर नंबर 18। तो टॉपिक टुडेज लेक्चर टॉपिक लॉस ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन। लॉस ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन वन बाय वन ऑल दिस वी टू डिस्कस। तो फर्स्ट नंबर वन, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास। तो दिस लॉ गिवन बाय ई लेवोइसियर। तो एंटोनी लेवोइसियर दिस लॉ गिवन बाय। व्हाट इज द स्टेटमेंट ऑफ दिस लॉ? फर्स्ट कम टू द स्टेटमेंट। According to this law, so this law states that first point, matter can neither be created nor destroyed. So matter can neither be created nor destroyed. Or another statement for this law, in a chemical reaction, so we can write sum of the mass of reactants equal to sum of the mass of the products. तो इन केमिस्ट्री देखो, मोस्ट ऑफ द पार्ट वी टू डिस्कस बेस्ड ऑन द सेकंड स्टेटमेंट, मीनिंग इज इन ए केमिकल रिएक्शन सम ऑफ द मास ऑफ रिएक्टेंट इज इक्वल टू सम ऑफ द मास ऑफ द प्रोडक्ट। तो बेस्ड ऑन दिस स्टेटमेंट वी टू प्रोसीड। तो बिफोर गोइंग टू द न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन दिस लॉ, तो वी वांट टू डिस्कस लिमिटेशंस। सो व्हाट आर द लिमिटेशंस ऑफ दिस लॉ? तो लिमिटेशन फर्स्ट पॉइंट सी हियर, limitations. So limitations, only one limitation is there, that limitation point, so we can write not applicable. This law is not applicable for nuclear reaction. Not applicable for nuclear reaction. Nuclear reaction के लिए this law is not applicable. The reason is, reason. In nuclear reaction, in case of nuclear reaction, sum of the mass of the product is less than the sum of the mass of reactants. इन केस ऑफ न्यूक्लियर रिएक्शन याद रखो, द सम ऑफ द मास ऑफ द प्रोडक्ट इज ऑलवेज लेस देन द सम ऑफ द मास ऑफ द रिएक्टेंट्स एंड द डिक्रीज मास। ये जो मास डिक्रीज हुआ है तो इसको बोलते हैं मास डिफेक्ट। एंड मास डिफेक्ट बेस्ड ऑन दिस सी हियर, मास डिफेक्ट इक्वल टू सम ऑफ द मास ऑफ रिएक्टेंट reactant minus sum of the mass of the product.
रिएक्टेंट के मास जितना है देखो प्रोडक्ट के मास उससे कम होता है, ये जो डिफरेंस है दिस डिफरेंस इज कॉल्ड द मास डिफेक्ट। द मास डिफेक्ट इज रिप्रेजेंटेड बाय डेल्टा एम। तो दिस डिक्रीज इन मास और लॉस इन मास, दिस लॉस इन मास इज कन्वर्टेड इनटू एनर्जी अकॉर्डिंग टू द आइंस्टीन इक्वेशन। अकॉर्डिंग टू द आइंस्टीन इक्वेशन तो हम नाउ वी कैन राइट द लॉस ऑफ मास in case of nuclear reaction, in case of nuclear reaction is converted into energy according to the equation, according to the equation E equal to delta m c square, where c is the velocity of light। तो ये डेल्टा एम क्या है ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है। डेल्टा एम इज द मास डिफेक्ट, मीनिंग इज इन केस ऑफ न्यूक्लियर रिएक्शन द टोटल मास ऑफ द प्रोडक्ट इज ऑलवेज लेस देन द टोटल मास ऑफ द रिएक्टेंट एंड द डिफरेंस इज कॉल्ड लॉस इन मास। That loss in mass is converted into energy according to the Einstein equation E equal to delta mc square. Meaning is, listen again, the in case of nuclear reaction, large amount of energy is released. So that energy, देखो, ये mass जो है, loss in mass is converted into energy by this equation. So for a nuclear reaction के लिए, the law of conservation of mass, this law is not applicable. But by modifying that one, पर न्यूक्लियर रिएक्शन के लिए हम बोल सकते हैं, नोट देख के हम वी कैन राइट दिस सेंटेंस फॉर न्यूक्लियर रिएक्शन। नोट फॉर न्यूक्लियर रिएक्शंस मास एंड एनर्जी ऑफ द सिस्टम is conserved, meaning is in case of nuclear reaction, listen, the mass of the reactant equal to mass of the product plus energy release. और energy release कितना है, वो decrease mass के हिसाब से energy release होगा, दोनों मिला के conserve होता है, only mass conserve नहीं होता है in case of nuclear reaction. तो यही है limitation. Now we want to go to the numerical based on law of conservation of mass, to numericals based on this. The numericals to let me discuss very simple numericals hum shuru karte hain. question number 1 it is given 106 gram of anhydrous sodium carbonate Na2CO3 completely reacted with 73 gram of HCl in aqueous to give NaCl, CO2 and H2O. Full stop. If the masses of CO2 and H2O formed are 44 gram and 18 gram respectively, then calculate the mass of NaCl formed. तो ये very simple numerical, school level, board level exam के लिए जो पूछता है, very simple numerical लेके हम शुरू किया है. So now come to the solution first. Solution.
first write the equation Na2CO3 plus 2HCl after reaction 2NaCl plus CO2 plus H2O. Na2 plus CO2 plus H2O. Now see here, mass of this compound given 106 gram and this one given 73 gram. तो इसका कितना है x, हमने एज्यूम करो लेट मास ऑफ NaCl निकालना है, कैलकुलेट करना है, हमने एज्यूम किया कि x ग्राम एंड दिस वन गिवन 44 ग्राम एंड दिस वन गिवन 18 ग्राम. तो नाउ अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, अगेन लिसन, मास ऑफ सोडियम कार्बोनेट रिएक्टेड, मास ऑफ HCl रिएक्टेड गिवन एंड आफ्टर रिएक्शन मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म एंड मास ऑफ H2O फॉर्म, दिस आर ऑल्सो गिवन. Question is that what is the mass of NaCl form after the reaction? हमने assume किया है कि इस reaction में NaCl का जो mass है x gram form हुआ है. तो हमें x का value we have to calculate. तो how will you calculate? See here, according to law of conservation of mass, now we can write mass of the reactant must be equal to mass of the product. तो reactant sodium carbonate 106 gram given, HCl 73 given. तो दोनों को ऐड किया है तो NaCl का मास हमने x ग्राम एज्यूम किया है, कार्बन डाइऑक्साइड 44 ग्राम गिवन, वाटर 18 ग्राम गिवन. तो फ्रॉम दिस इक्वेशन नाउ यू विल गेट x इक्वल टू 179 माइनस, तो दिस विल बी 62 ग्राम. तो आफ्टर कैलकुलेशन 2007 टू यू 11. So this is the answer, 117 gram of NaCl will form after the reaction. So this is first question, very simple question, boat level ke liye jo tha. So now let us come to the second question. Question number two given, 5 gram of KClO3 potassium chlorate on heating. On heating gives 3.01 gram of KCl and 1.94 gram of O2 cholesterol. The data illustrate law of conservation. The data illustrate law of conservation. Conservation of mass within, the options are within 1% error, number 2 within 3% error, number 3 within 4% error, number 4 none of this. तो ये क्वेश्चन थोड़ा अलग पैटर्न है, द परसेंटेज एरर कैसे कैलकुलेट करना है एंड हाउ टू वेरीफाई दिस वन. अगेन लिसन, 5 ग्राम ऑफ KClO3 इज गिवन टू यू. तो ऑन हीटिंग KClO3 इट विल गिव KCl प्लस ऑक्सीजन गैस. तो आफ्टर हीटिंग देखो, आफ्टर रिएक्शन मास ऑफ KCl फॉर्म एंड मास ऑफ O2 फॉर्म गिवन. बोला है दिस डेटा, गिवन डेटा इलास्ट्रेट लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास विद इन कितना परसेंट एरर है, 1% एरर, 3% एरर या 4% एरर या नन ऑफ दिस, एक भी नहीं है. तो अभी हमको वेरीफाई करना है. सी हियर कम टू द सॉल्यूशन, द सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन. Solution. So now see here, experimental, XPT, experimental mass of the products. The experimental meaning is जो question में दिया हुआ है. तो 3.01 plus 1.94 gram. तो doubt हो सकता है. तो KClO3 जो ये reaction है on heating,
KCl plus 3Y2O2, ये है रिएक्शन. तो मास ऑफ द KCl फॉर्म गिवन, मास ऑफ द O2 फॉर्म गिवन, तो हमने दोनों का मास ऐड किया है, ये एक्सपेरिमेंटल, तो इक्वल टू 4.95 ग्राम. दिस इज द मास ऑफ द प्रोडक्ट फॉर्म एक्सपेरिमेंटली. नेक्स्ट थ्योरिटिकल, थ्योरिटिकल मास ऑफ द प्रोडक्ट्स इक्वल टू 5 ग्राम. देखो 5 ग्राम हमने क्यों बोला है, क्योंकि KClO3 5 ग्राम दिया हुआ है. अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, मास ऑफ रिएक्टेंट मस्ट बी इक्वल टू मास ऑफ द प्रोडक्ट. तो रिएक्टेंट 5 ग्राम है, तो प्रोडक्ट भी 5 ग्राम होना चाहिए था. तो ये थ्योरिटिकल, बट एक्सपेरिमेंटली जो हमको मास मिला है, दैट मास इज लेस देन द थ्योरिटिकल वैल्यू, मीनिंग इज एरर तो है. तो दिस एरर परसेंटेज हाउ लो कैलकुलेट सी हियर. तो मानो कि ये जो वैल्यू है इसका नाम हमने x1 दिया है, और ये जो 5 ग्राम मिला है इसका नाम हमने x2 दिया है, x2. तो नाउ सी हियर परसेंटेज एरर की फॉर्मूला. परसेंटेज एरर इक्वल टू थ्योरिटिकल मास ऑफ द प्रोडक्ट, थ्योरिटिकल मास ऑफ प्रोडक्ट्स माइनस एक्सपेरिमेंटल मास ऑफ प्रोडक्ट्स, एक्सपेरिमेंटल मास ऑफ प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय थियोरिटिकल मास ऑफ प्रोडक्ट्स इनटू 100. तो ये है परसेंटेज एरर कैलकुलेशन का फॉर्मूला. तो नेक्स्ट लाइन वी कैन राइट नाउ, तो x2 माइनस x1 डिवाइडेड बाय x2 इनटू 100. तो व्हाट इज x2, व्हाट इज x1, इन द प्रीवियस पेज ऑलरेडी वी हैव मेंशन दिस थिंग. तो नाउ इक्वल टू x2 का वैल्यू 5 माइनस x1 का वैल्यू 4.95 डिवाइडेड बाय 5 इनटू 100. द आफ्टर कैलकुलेशन यू विल गेट 1%. तो 1% मीनिंग इज गो टू द ऑप्शन नाउ, सी द प्रीवियस पेज. तो हमारा पहला ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट. तो ये डियर स्टूडेंट्स लिसन, अगर परसेंटेज एरर देके ऑप्शन दिया हुआ है फॉर द न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, देन दिस इज द फॉर्मूला फॉर कैलकुलेशन ऑफ परसेंटेज ऑफ एरर. तो याद रखो, परसेंटेज ऑफ एरर के ऊपर अगर क्वेश्चन पूछा है, दिस इज द मेथड, ऐसे याद रखो. तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3. कम टू द क्वेश्चन नंबर 3 नाउ. बोला है 0.22 ग्राम ऑफ ए हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन ऑन कंप्लीट कंबशन गिव्स 0.44 ग्राम ऑफ CO2 एंड 0.9 ग्राम ऑफ H2O, फुल स्टॉप. शो दैट द डेटा इलस्ट्रेट, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, within 0% error. तो दिस इज द क्वेश्चन नंबर 3. थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन है. तो 0.22 ग्राम ऑफ ए हाइड्रोकार्बन बोला है गिवन टू यू बाय विथ ऑक्सीजन. देखो कंप्लीट कंबशन किया था हमने, आफ्टर कंबशन मास ऑफ द कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म एंड मास ऑफ द वाटर फॉर्म इज गिवन. यूजिंग दिस डेटा, तो यू हैव टू वेरीफाई, हमको वेरीफाई करना है कि यहाँ परसेंटेज एरर 0% है. तो इस बार क्वेश्चन थोड़ा अलग है. देखो हाइड्रोकार्बन का मास, मीनिंग इज ऑल ऑफ यू नो, मास ऑफ द कार्बन प्लस मास ऑफ हाइड्रोजन मिला के वो हाइड्रोकार्बन के मास है, जो दिया है 0.22 ग्राम. तो अभी हमको निकलना है मास ऑफ द कार्बन इन 0.44 ग्राम ऑफ CO2.
and mass of hydrogen in 0.9 gram of H2O. तो मास ऑफ कार्बन एंड मास ऑफ हाइड्रोजन इन द प्रोडक्ट में जो मिलेगा वो हम ऐड करेंगे. आफ्टर एडिशन अगर सेम वैल्यू मीनिंग 0.22 ग्राम हाइड्रोकार्बन का जो मास था वो आ गया, तो मतलब कोई भी एरर नहीं था इसमें. तो वेरीफाई करना है. अभी सी हियर, कम टू द सॉल्यूशन सी हियर. सॉल्यूशन जनरल इक्वेशन ऑफ कंबशन ऑफ हाइड्रोकार्बन x प्लस y बाय 4O2 after reaction x CO2 plus y by 2 H2O. ये combustion reaction hydrocarbon की general equation where x and y are integers. x and y are integers. तो जैसे मीथेन मानो CH4, CH4 अगर लेंगे तो x का value 1, y का value 4. तो oxygen के आगे कितना molecule of oxygen चाहिए combustion के लिए मिल जाएगा वहाँ. तो ये balance, general balance chemical equation for combustion of hydrocarbon. तो नाउ सी हियर, कार्बन डाइऑक्साइड को लेके कैलकुलेट करना है. CO2 लेके हम कैलकुलेट करेंगे. 44 ग्राम ऑफ CO2 कंटेन्स 12 ग्राम ऑफ कार्बन. देयरफॉर 0.44 ग्राम ऑफ CO2 कंटेन्स 0.12 ग्राम ऑफ कार्बन. तो ये 0.44 ग्राम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड में कितना ग्राम कार्बन है हमको मिल गया. नेक्स्ट हमें वाटर में जाना है, वहां हाइड्रोजन से मास निकलना है. तो नेक्स्ट फॉर H2O, H2O के लिए वी कैन राइट 18 ग्राम ऑफ H2O कंटेन्स 2 ग्राम ऑफ हाइड्रोजन एटम्स. तो क्वेश्चन में कितना दिया है 0.9 ग्राम. देयरफॉर 0.9 ग्राम ऑफ H2O कंटेन्स 2/18 इनटू 0.9 ग्राम ऑफ हाइड्रोजन एटम्स इक्वल टू 0.1 ग्राम यूनिट. तो नाउ मास ऑफ कार्बन एंड हाइड्रोजन इन द प्रोडक्ट्स इक्वल टू कार्बन की मास 0.12 प्लस हाइड्रोजन 1 ग्राम इक्वल टू 0.22 ग्राम. तो मास ऑफ द कार्बन एंड हाइड्रोजन, हाइड्रोकार्बन में जो जितना मास था प्रोडक्ट में भी कार्बन एंड हाइड्रोजन उतना ही मिला है. तो हैंस 0% एरर, कोई एरर नहीं है क्योंकि X2 X1 वैल्यू सेम है. दैट इज व्हाई परसेंटेज एरर 0 है. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हम लिखेंगे. सिंस mass of hydrocarbons equal to mass of carbon and hydrogen in the products, so the data illustrate जीरो परसेंट एरर. डेटा इलस्ट्रेट 0% एरर. तो अभी वेरीफाई हो गया, यही था लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास. तो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे लॉ ऑफ कांस्टेंट और डिफिनिट प्रोपोर्शन. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, लॉ नंबर 2. कम टू द लॉ नंबर 2, लॉ ऑफ डिफिनिट और कांस्टेंट प्रोपोर्शन. तो विद इन ब्रैकेट गिवन बाय जोसेफ प्रोस्ट, PROST, नेम ऑफ द साइंटिस्ट, इसी ने दिया था. तो नाउ लेट मी डिस्कस व्हाट इज लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन और कांस्टेंट प्रोपोर्शन आफ्टर देयर लिमिटेशंस देन न्यूमेरिकल्स. तो फर्स्ट हमने स्टेटमेंट डिस्कस करेंगे, लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन की स्टेटमेंट. तो स्टेटमेंट क्या बोला देखो, ए प्योर केमिकल
substance regardless of its source is always made of same elements, always made of same elements which combine in fixed ratio by mass. Which combine in fixed ratio by mass. Which combine in fixed ratio by mass. तो ये बोला है देखो लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन और कांस्टेंट प्रोपोर्शन. अगेन लिसन, इसका मीनिंग क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस लॉ. बोला है प्योर केमिकल सब्सटेंस रिगार्डलेस ऑफ इट्स सोर्स, मीनिंग इज एक प्योर केमिकल सब्सटेंस ले लो रिगार्डलेस ऑफ इट्स सोर्स, मीनिंग इज कौन सा रिएक्टेंट से यू हैव प्रिपेयर्ड दैट कंपाउंड एंड व्हाट मेथड हैव वी अप्लाइड फॉर प्रिपरेशन ऑफ दैट कंपाउंड, इट इज नॉट ए मैटर. बट अगर वो कंपाउंड फॉर्म हुआ है, उसी कंपाउंड में जो एलिमेंट है उसी एलिमेंट का मास रेशियो ऑलवेज फिक्स्ड है, तो ये लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन और कांस्टेंट प्रोपोर्शन. तो लेट अस टेक वन एग्जांपल, एग्जांपल ऑफ दिस वन कार्बन डाइऑक्साइड. तो इन कार्बन डाइऑक्साइड मास रेशियो ऑफ कार्बन एंड ऑक्सीजन यू हैव टू कैलकुलेट. तो नाउ मास ऑफ कार्बन इज टू मास ऑफ ऑक्सीजन इक्वल टू, तो एक वन मोल ऑफ दिस कंपाउंड ले लो तो कार्बन कितना है 12 ग्राम इज टू ऑक्सीजन के एटॉमिक मास 16, दो ऑक्सीजन है तो 32. तो अगर ये कॉमन फैक्टर 4 है, 4 से डिवाइड करो 3:8, मीनिंग इज इफ यू प्रिपेयर CO2 बाय यूजिंग डिफरेंट मेथड्स एंड डिफरेंट रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स, बट इन ऑल केसेस जो कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म होगा उसी कार्बन डाइऑक्साइड में देखो कार्बन एंड ऑक्सीजन का मास रेशियो ऑलवेज 3:8, 3:8, 3:8 ये फिक्स्ड है. ये लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन और कांस्टेंट प्रोपोर्शन. तो नाउ कम टू द लिमिटेशन ऑफ दिस लॉ, लिमिटेशंस, कम टू द लिमिटेशंस लिमिटेशन में फर्स्ट लिमिटेशन नंबर वन, कम टू द लिमिटेशन नंबर वन. क्या बोला है लिमिटेशन नंबर वन, नॉट एप्लीकेबल not applicable for isomers, not applicable for isomers. तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, why not applicable, see here example, CH3, CH2OH, CH3, COH. तो देखो ethanol, alcohol and ether are functional isomers. तो इथानॉल एंड मिथोक्सीइथेन दोनों फंक्शनल आइसोमर है, दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है. तो ये दोनों कंपाउंड में सी हियर मास ऑफ कार्बन इज टू मास ऑफ हाइड्रोजन इज टू मास ऑफ ऑक्सीजन इक्वल टू, तो यहाँ देखो कार्बन एटॉमिक मास 12 × 2 = 2, हाइड्रोजन टोटल कितना है 6 × 1 = 6 = 2, ऑक्सीजन 16 फॉर दिस कंपाउंड के लिए. नाउ कम टू दिस वन, here also carbon 2 है 12 × 2 = 2, hydrogen 6 × 1 = 6 = 16. तो दोनों में देखो तुम compare करके calculate करके देखो carbon hydrogen oxygen का mass ratio same है. जब carbon oxygen hydrogen का mass ratio same है तो अभी हम क्या बोल सकते हैं, तो ये this indicates that the same elements, meaning is similar elements combine in similar mass ratio. So under this condition different compounds may also form, क्योंकि alcohol and ethanol तो अलग अलग compound है, तो same element भी same ही है, हर एक element का mass ratio भी same है दोनों में, but compound different है. तो इसीलिए हम क्या बोलेंगे, देखो this law is not applicable for isomers, isomers के लिए applicable नहीं है. तो next come to the second limitation, point number 2. Limitation number 2, not applicable for applicable for
आइसोटॉप्स आइसोटॉप्स के लिए एप्लीकेबल नहीं है। एग्जाम्पल मानो कि कार्बन डाइऑक्साइड जिसमें एक में कार्बन 12 आइसोटॉप है एंड कार्बन डाइऑक्साइड जिसमें कार्बन 14 आइसोटॉप्स, कार्बन 12 आइसोटॉप कार्बन 14 आइसोटॉप है। तो नाउ मास रेशियो इफ यू कैलकुलेट कार्बन इज टू मास ऑफ ऑक्सीजन इक्वल टू, ये कंपाउंड में देखो 12:32 इक्वल टू 3:8, तब इस कंपाउंड में आ जाओ कार्बन की मास कितना है 14:32, तो इस बार देखो तो 7:16 हो गया। तो अगर कंपाउंड में आइसोटोपिक एलिमेंट प्रेजेंट है तो उसी के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। यहाँ देखो मास रेशियो अलग अलग है, तो सेकंड लाइन हम यही बोलेंगे दिस लॉ इज नॉट एप्लीकेबल फॉर आइसोटॉप्स, आइसोटॉप के लिए एप्लीकेबल नहीं है। तो नाउ कम टू द थर्ड लिमिटेशन, थर्ड लिमिटेशन नंबर 3 हम क्या बोलेंगे नॉट एप्लीकेबल फॉर एडिशन पॉलीमर्स। Not applicable for addition polymers. Addition polymer में क्या होता है? In case of addition polymer, mass of the polymer equal to total mass of the monomers. तो addition polymer के केस में applicable नहीं है। Why not applicable? See the example. Example. Ethene molecule, benzene molecule. तो mass ratio see here carbon is to mass of hydrogen equal to 12:2:1:2, यहाँ 12:6:1:6, तो कॉमन फैक्टर हटा के देखो तो क्या आ रहा है 12:1:12:1 ही आएगा दोनों में कार्बन एंड हाइड्रोजन का रेशियो। ये कैलकुलेट करके देखो इन दिस टू कंपाउंड्स द मास रेशियो ऑफ कार्बन एंड हाइड्रोजन विल बी 12:1:12:1, तो दोनों में कार्बन एंड हाइड्रोजन का मास रेशियो सेम ही है बट कंपाउंड तो डिफरेंट है, प्रॉपर्टी डिफरेंट है। ये पॉलीमर के लिए एडिशन पॉलीमर के लिए अगेन दिस लॉ इज नॉट एप्लीकेबल। तो नेक्स्ट कंपाउंड लिमिटेशन नंबर 4, तो कम टू द लिमिटेशन नंबर 4, तो लिमिटेशन नंबर 4 में हम बोलेंगे सी हियर नंबर 4 नॉट एप्लीकेबल, नॉट एप्लीकेबल फॉर नॉन स्टोइकियोमेट्रिक कंपाउंड। Non-stoichiometric compounds. तो क्या होता है कंपोजिशन वेरिएबल होता है, तो जब कंपोजिशन वेरिएबल होता है तो इसके लिए एप्लीकेबल नहीं है। जिससे एग्जाम्पल देखो हम एग्जाम्पल लेंगे LAAs 2.55 नेक्स्ट निकेल NiO निकेल 0.98 ऑक्सीजन 1.0। मीनिंग इज देखो प्रॉपरली इफ यू वांट टू राइट दिस कंपाउंड का फॉर्मुलर फॉर्मूला तो ऐसे लिखा जाता है निकेल 0.98 ऑक्सीजन 1.0। तो ये नॉन स्टोइकियोमेट्रिक कंपाउंड है जहाँ कंपोजिशन वेरिएबल होता है फिक्स नहीं होता है। तो ये सारा कंपाउंड के लिए देखो दिस लॉ इज नॉट एप्लीकेबल। तो ये ओवरऑल कंक्लूजन में आ जाओ अभी तो लॉ ऑफ डिफिनिट प्रोपोर्शन is not applicable, limitation 1/1 not applicable for isomers, first part. Second one, not applicable for isotopes. In example ke sath explain kiya hai, not applicable for isotopes. Third point, not applicable for addition polymers. Addition polymer, condensation polymer ke liye apply nahi kar sakte kyunki condensation polymer mein water molecule ya koi other small molecule limit hota hai jahan mass of the product is less than mass of the reactant molecules or monomer molecules. तो उसी के लिए एप्लीकेबल नहीं, अप्लाई नहीं है। तो लास्ट लिमिटेशन हमने क्या बोला है दिस वन इज नॉट एप्लीकेबल फॉर नॉन स्टोइकियोमेट्रिक कंपाउंड्स। नॉन स्टोइकियोमेट्रिक और बर्थोलाइट कंपाउंड जो है तो बर्थोलाइट कंपाउंड और नॉन स्टोइकियोमेट्रिक कंपाउंड के लिए एप्लीकेबल नहीं है। क्यों एप्लीकेबल नहीं है? नॉन स्टोइकियोमेट्रिक कंपाउंड के लिए ये जो कंपोजिशन वेरिएबल है फिक्स नहीं होता है, दैट इज व्हाई वी कैन नॉट अप्लाई दिस फॉर्मूला फॉर नॉन स्टोइकियोमेट्रिक कंपाउंड। तो डियर स्टूडेंट्स आज तक हम यही लिखते हैं, तो नेक्स्ट क्लास लेके आएंगे हम लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन एंड लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन।
के साथ हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल में आएंगे, तो आज के लिए रखते हैं।